अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल और बहुत ही ज़्यादा यूनिक होने वाली है, क्योंकि आज से पहले आपने इन तमाम हैक्स को और वीडियो को कभी भी नहीं देखा होगा। बहुत ही आसान, बहुत ही अमेजिंग, जो आपकी ना सिर्फ लाइफ को आसान करेंगे बल्कि आपकी तमाम मुश्किलात को दूर करेंगे। बगैर किसी टाइम वेस्ट के अपनी तमाम वीडियो का आगाज़ करते हैं और अपने हैक्स का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हम सब, उम्मीद करती हूँ कि आप खैरियत से होंगे। टिप नंबर 1 बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाला। आपने सबसे पहले नेल पेंट का इस्तेमाल करता है। अक्सर क्या होता है कि जब भी हम किसी फंक्शन या फिर किसी पार्टी वगैरह पर जाते हैं, बेध्यानी से हमारे कपड़ों, हमारे प्लेट्स या फिर कहीं पर भी ये नेल पेंट लग जाती है। तो आपके बाद आपने घबराना नहीं है। आपने क्या करना है, सिंपल यहाँ पर कोई चीनी या फिर नमक का इस्तेमाल ले सकते हैं। जब भी कोई नेल पेंट गिरे तो आपने फ़ौरन से इसके ऊपर नमक या चीनी डालकर अच्छे तरीके से रब करना है। 1 से 2 मिनट तक अच्छे तरीके से रब करने के बाद पेंट का पुराना से पुराना निशान गायब हो जाएगा और ऐसे गायब हो जाएगा जैसे कभी आया ही नहीं था। लाइव प्रूफ में मैं आपको साथ करके दिखा रही हूँ। ये देख सकते हैं प्लेट हमारी कितनी ज़्यादा नीट एंड क्लीन हो चुकी है और इसका जितने भी दाग थे वो एकदम दूर हो चुके हैं। छोटी छोटी टिप्स को अपनाने से दोस्तों हमारी लाइफ आसान हो जाती है और साथ साथ हमें परेशानी का भी सामना नहीं करना पड़ता। अगली मेरी टिप बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। स्कार्फ होल्ड करने वाली पिन्स के ढांचे को आज के बाद आपने कभी भी थ्रो नहीं करना। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव और बहुत ही ज़्यादा यूनिक है। अक्सर क्या होता है कि दोस्तों हमारे घर में जो साबुन यानी सोप का इस्तेमाल जब हम करते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा घुल जाते हैं। आपने क्या करना है कि जब भी आपकी ये वाली स्कार्फ वाली होल्डर खाली हो जाती है तो आपने इसके अंदर कील डालकर उसको साबुन पर रख दें। इससे क्या होगा कि आपका साबुन जो हफ्तों में चलता था वो महीनों भर चलेगा। सेकंड टिप ये है कि आप इसमें मौजूद हेयर पिन्स जो आपके घर में अवेलेबल होती हैं आसानी से रख सकते हैं और साथ साथ जितने भी इम्पोर्टेंट जो ज्वेलरीज की होती हैं पिन्स वगैरह लगा कर रख लें। एक बहुत ही अमेजिंग किस्म का ये आपका बेस्ट ऑर्गेनाइजर रेडी है। अगली मेरी टिप बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, वो है मेटल की चूड़ी को लेकर। जी हाँ दोस्तों, आज से पहले आपको ये किसी ने वीडियो नहीं बताई होगी, ना ये हैक शेयर किया होगा। आपने क्या करना है, मेटल की चूड़ी लेनी है और सीजर की मदद से इसको कट लगा देना है। आगे चल के बताऊंगी कि इस चूड़ी का एक ऐसा कमाल करूंगी कि आप लोगों की हज़ारों नहीं लाखों रुपए की बचत हो जाएगी। चूड़ी को आपने सीजर की मदद से अच्छे तरीके से काट लिया है और बिल्कुल स्ट्रेट काटना है। अक्सर क्या होता है कि हमारे घर में मौजूद बहुत सारे पर्दे, बहुत ज़्यादा कंटेनर लगे होते हैं जिनको वक्ती तौर पर फोल्ड करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। अक्सर क्या होता है कि एक पर्दों की जो कपड़ा होता है, रिबन होती है, वो गुम हो चुकी होती है और जिसे बांधना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल। आपने क्या करना है, सिंपल यहाँ पर चूड़ी को इस तरह हैंग कर देना है जैसे मैं आपको वीडियो में करके दिखा रही हूँ। कितना बेस्ट ऑर्गेनाइज़र फ्री ऑफ कॉस्ट में रेडी हो चुका है, सिर्फ और सिर्फ एक चूड़ी का कमाल। जब आप इसको ओपन करेंगे तो ये देख सकते हैं। अगली मेरी टिप बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बेकार सी माचिस की जली हुई तीलियों का एक ऐसा कमाल और ऐसा राज जो आज तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा। जी हाँ दोस्तों, बेकार सी तीलियों को आज के बाद आपने बेकार नहीं समझना, ना ही इसको थ्रो करना है। पानी के अंदर इसको डालें और 5 मिनट तक इसको अच्छे तरीके से रब करते जाएं। हमें इसमें मौजूद जितना भी जलापन होगा, उसका कालापन चाहिए होगा। 5 मिनट के अंदर अंदर आप जब इसको अच्छी तरीके से शेक करेंगे, हिलाएंगे, तो इसका तमाम जो टेक्सचर होगा, वो मिक्सचर होगा, पानी में शामिल हो जाएगा। पानी में शामिल होने के बाद दोस्तों इस स्टेज पर अगर आप लोग चैनल पर न्यू आए हैं, ये पहली दफ़ा मेरी वीडियो को वॉच कर रहे हैं, तो काइंडली वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें। चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें। 2 से 5 से 7 मिनट बाद आपने इन तमाम नीडल्स, ये तमाम जली हुई तीलियों को निकाल देना है और निकालने के बाद इस पानी को आपने कभी भी वेस्ट नहीं करना। इस पानी को अपने तमाम उन प्लांट्स को डाल दें जो ग्रो नहीं हो रहे या फिर वो जल जाते हैं या सही तरह से वो उनकी ग्रोथ को रुक चुकी है। सेकेंडली, अगर आपकी स्किन में बहुत ज़्यादा रैशेज हो चुकी हैं, बहुत ज़्यादा दाने बनते हैं और पसीना बहुत आता है स्पेशली गर्मियों में और एलर्जी सी हो जाती है, आपने क्या करना है, कोई सा भी टैल्कम पाउडर लेना है, स्पेशली वो वाला जो कूलिंग वाला होता है, पित्त वगैरह को ख़त्म करने के लिए 1 टेबलस्पून के राउंड पर डालें और अच्छे तरीके से मिक्स कर दें। अपनी तमाम स्किन पर अप्लाई करें, स्पेशली जहाँ पर एलर्जी हो चुकी है, रैशेज हो चुके हैं या फिर किसी भी किस्म का जल चुका है। इससे क्या होगा कि आपकी स्किन एकदम डिहाइड्रेटेड रहेगी और तमाम तरह की नुकसानात से बची रहेगी। बहुत ही ज़्यादा यूनिक, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही अमेजिंग ऐसे लाइफ हैक जो आपकी ज़िंदगी को आसान बना देंगे और आपके घर में मौजूद जितनी भी परेशानी होगी और उन सब की दूर कर देंगे।
बेकार से बेकार चीज़ों को इस्तेमाल करना दिखाऊंगी और इनके यूजेस बताऊंगी। तो बगैर किसी टाइम वेस्ट किए अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप खैरियत से होंगे। टिप नंबर 1 बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अक्सर क्या होता है कि सेफ्टी पिन्स को जब भी हम किसी भी स्टॉलर या स्पेशलिस्ट फ़ोन के दुपट्टे पर लगाते हैं तो अंदर ही फंस जाती है। तो इसको निकालना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है और इसके साथ साथ हमारे कपड़ों का भी नुकसान हो जाता है। आपने क्या करना है, सेफ्टी पिन को वैसे तो यूज़ करने के बहुत ही तरीके मैंने आपके साथ शेयर कर लिए हैं, जिसमें इसमें मौजूद आप कागज़ को या फिर किसी मोती को डाल के लगा लें। अगर वो वाला भी मेथड आपको मुश्किल लग रहा है, आपने क्या करना है, कोई सी भी नेल पेंट, जी हाँ दोस्तों, जिसको हम डेली बेसिस पे अपने नेल्स को लगाते हैं ना, वो वाली आपने नेल पेंट्स जो नेल पॉलिश होती है वो वाली लेकर इसके होल को बंद कर देना है। जब ये ड्राई हो जाएगा तो आप आसानी से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आपके रेशमी दुपट्टे में भी कभी भी नहीं फंसेगी। आई होप कि आपको ये टिप बहुत ही अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट मेरी टिप्स है नेल कटर को लेकर। दोस्तों अक्सर क्या होता है कि जब भी हम अपने नाखूनों को काटते हैं तो ये नेल कटर बहुत ही ज़्यादा स्लो हो चुका होता है। आपने क्या करना है, घर में मौजूद एक सीज़र लेनी है, छोटी हो या फिर बड़ी हो। ज़्यादा आपने प्रेफरेंस करना है कि आपके पास जो छोटी वाली नाइफ सीज़र होती है ना, वो वाली ले लें और इस तरह आपने इसके अंदर वाले को, जिस तरह मैं आपको वीडियो में करके दिखा रही हूँ, आपने इस तरह इसको रब करते जाना है। 1 से 2 मिनट के अंदर अंदर आपका जो नेल कटर होगा एकदम शार्प हो जाएगा। ऐसा नेल कटर जो पहले चल ही नहीं रहा हो, ना ही नेल कटर करता हो, तो उसके बाद मैं आपको दिखा रही हूँ कितनी आसानी के साथ ये नेल कटर हमारे नेल्स को आसानी से काट जाएगा। घर में ही अपनी तमाम बेकार सी चीज़ों को तेज करें और बगैर किसी पैसों के। आई होप कि आपको ये टिप बहुत ही अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट मेरी टिप्स ये है कि अगर हमारे पास फील बहुत ज़्यादा खुले पैसे हो जाएं या फिर कोई ऐसे हज़ारों वाले नोट मिल जाएं या आपके पास पैसे ज़्यादा हो जाएं, उनको अक्सर क्या होता है कि हम संभाल के कैसे रखेंगे। अगर आपके पास इन्वेलप है तो वेल एंड गुड। आज मैं बताऊंगी बगैर इन्वेलप के आप पैसों को समेट के रखेंगे, कभी भी आपके पैसे गिरेंगे नहीं, या बैग में रखेंगे तो मिक्स नहीं होगी। सम टाइम क्या होता है कि हम पैसों को ऐसे रखते हैं तो वो गिर जाते हैं, या एक नोट उधर चला जाता है या एक नोट पीछे रह जाता है। आपने क्या करना है, पेपर क्लिप जो मिलता है ना, आपने एक पेपर क्लिप, जितने मर्जी आपके नोट होंगे, आपने सिंपल इस तरह इसको चढ़ा देना है और यहाँ पे देखें आपकी मुकम्मल तौर पर फ्री ऑफ कॉस्ट में ये बगैर कागज़ के, बगैर किसी रबड़ बैंड के आपके ये जो पैसे हैं सिमट चुके हैं। आई होप कि आपको ये मेरी नन्ही सी टिप अच्छी लगी होगी। लाइक शेयर कमेंट ज़रूर किया करें, ये आपकी तरफ से इनाम होते हैं और हमें बहुत ज़्यादा खुशी होती है। नेक्स्ट टिप मैं आपके साथ शेयर करूंगी, बेकार से रबड़ की मदद से आप अपनी परेशानी को कैसे दूर कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अक्सर क्या होता है कि हमारे बच्चों की स्टेशनरी या हमारी स्टेशनरी, पेन मार्कर जो घर में एक्स्ट्रा होते हैं, जिनको स्कूल बच्चे कैरी नहीं लेकर जाते, कैरी नहीं करते, उनको समेटने के बहुत ही आसान और बहुत ही यूनिक तरीके आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। सबसे पहले आपने तमाम पेंसिल्स, मार्कर्स और बोर्ड मार्कर्स को, तमाम स्टेशनरी को इस तरह आपने स्ट्रेट कर लेना है, इक्वल कर लेना है। इक्वल करने के बाद कोई सी रबड़ बैंड लें, रबड़ बैंड को 2 फोल्ड दें, जिस तरह मैं आपको करके दिखा रही हूँ। 2 फोल्ड देंगे, इंशाल्लाह आपकी जितनी भी स्टेशनरी होगी वो एकदम सिमट जाएगी, ऑर्गेनाइज हो जाएगी और कभी भी गुम नहीं होगी। नन्ही सी टिप है, आपने इसको ज़रूर फॉलो करना है। चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। अक्सर दोस्तों क्या होता है, जब भी हम कोई ब्रश वगैरह लेते हैं, टूथ ब्रश लेते हैं, या तो उसके ये वाले रैपर्स को हम बेकार समझ के फेंक देते हैं। आज के बाद आपने इसको बेकार नहीं समझ फेंकना और ना ही इसको समझना है। आपने करना है, जितने भी नेल कटर हैं या सुरमादानी है, तमाम चीज़ों को इसके अंदर प्लेस करें। इससे क्या होगा कि आपकी इस चीज़ों को जंग नहीं लगेगा और ज़्यादा देर तक स्ट्रॉन्ग रहेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं कितनी खूबसूरत पैकिंग के साथ ये हो चुका है। आई होप कि आपको ये छोटी सी नन्हा सी टिप बहुत ही अच्छी लगी होगी। लाइक शेयर कमेंट ज़रूर किया करें। अगली टिप बहुत ही ज़्यादा यूनिक और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाली है। वो ये है कि जब भी हम कोई भी पाउडर मसाला जात लाते हैं तो अक्सर क्या होता है कि हाफ़ डालने के बाद हाफ़ रिमेनिंग बच जाते हैं, जिनको हम ऐसे ही रख देते हैं, जिसमें बहुत ज़्यादा वो घुस जाते हैं और साथ साथ उसमें कीड़े मकोड़े हशरात भी पैदा हो जाते हैं। आज बहुत ही यूनिक, बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही
लाइफ को आसान करने वाला तरीका बताऊंगी। आपने क्या करना है, जितनी आपको रिक्वायर्ड होगी आपने इसको फिल कर लेना है, जैसे मैं आपको फिल करके दिखा रही हूँ। दोस्तों, इसी स्टेज पे हदीस मुबारक का आगाज़ कर लेते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वअला आलिहि वसाहबी वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुआ इबादत का मग़ज़ है। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम चलते फिरते अल्लाह ताला से दुआ गो रहें और अपनी तमाम हाजात सिर्फ़ अल्लाह ताला ही से मांगें। अल्लाह ताला मुझे और आप सबको दुनिया और आखिरत में कामयाबी और कामरानी अता फरमाए। आमीन सुमा आमीन। ये देख सकते हैं जितना मैंने यूज़ किया उसके बाद आपने स्टेपलर इसको फोल्ड करके स्टेपलर कर देना है। सिमिलरली आपने दूसरा पैकेट में आपको करके दिखा रही हूँ ताकि आप लोगों के लिए आसानी हो और आप लोग इसको किस तरह यूज़ कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप सिर्फ इन पाउडर में ही कर सकते हैं, कोई भी ऐसे मिसाले जात जो इस पैकेट के फॉर्म में आते हैं, आपने सिंपल जितना यूज़ करना होगा उसको कर लें। आफ्टर यूज़ करने के बाद आपने इसको फिल करने के बाद अच्छे तरीके से और उसके ऊपर आपने स्टेपलर कर देना है, जैसे मैं आपको करके दिखाऊंगी। दोस्तों, स्पेशली अभी मौसम चेंज हो रहा है तो इसमें बहुत सारे इंसेक्ट कीड़े मकोड़े स्पेशली किचन में आ जाते हैं। अपनी चीज़ों की कवर आपने खुद करके रखना है और हिफाजत भी खुद करनी है। ये देख सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट में हमारे ये जो मिसाले जाते हैं कभी भी ख़राब नहीं होंगे। अब आपने नेक्स्ट मेरी लास्ट टिप बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। झाड़ू के ऊपर झाड़ू के ऊपर एक बेकार सी जुराब चढ़ा लें, जिससे आपके हज़ारों नहीं लाखों रुपए की बचत होंगे। जी हाँ दोस्तों, इसके ऐसे हैरानकुन फ़वाइद मैं आपके साथ शेयर करूँगी जो आपकी परेशानी को दूर करेंगे। दोस्तों, अक्सर क्या होता है कि जब भी हम झाड़ू वगैरह लगाते हैं तो इसके पीछे से कुछ दाने टूटे हुए होते हैं जो हाथों में बहुत ज़्यादा ज़ख्म कर लेते हैं, और जो ज़ख्म होता है वो बढ़ता बढ़ता ऐसे हो जाता है कि हमसे आटा गूंदना भी मुश्किल हो जाता है। तो आपने क्या करना है, जब भी आपके पास कोई पुरानी सी जुराब हो, बड़ी हो छोटी हो जो भी हो, आपने उसके बैक वाले एरिया पर इस तरह चढ़ा देनी है, जैसे मैं आपको चढ़ा के दिखा रही हूँ। चढ़ाने के बाद इससे क्या होगा, एक तो अगर आपका झाड़ू फोल्ड बंधा हुआ नहीं भी होगा तब भी बिखरेगा नहीं। सेकेंडली ये है कि आपके हाथों में ज़ख्म नहीं होंगे और आसानी के साथ आप झाड़ू दे सकते हैं। थर्ड, इसका बेनिफिट ये बताऊंगी कि अगर आप इसके फ्रंट वाले एरिया पर भी या बैक वाले एरिया पर भी इस तरह लगा लेते हैं तो आप तमाम फ्रिज के पीछे वाली जालियों को, विंडो को और तमाम ऐसे एरिया जहाँ पर आपका हाथ नहीं जाता आसानी से डस्ट कर सकती हैं। बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही इफ़ेक्टिव ये